And let's directly jump into today's very, very amazing topic. And that is the unleashing the power within you. Unleash the power within you. Let us know what's the power within us. Okay. Thank you, everyone. It's 4 o'clock. I know after the meals, it's very difficult. And yet you all are brimming with enthusiasm. So as already mentioned, they have made the introduction and I'll not be going into the details once again. Let us start off directly. I've been giving programs in various medical colleges all over India, like Armed Force Medical College, GS State Medical College, and also engineering colleges, various IITs. Even during lockdown time, I gave in IIT Mumbai. This is Birla Institute of Technology, BID Sindri Ranchi, and also various NITs, and also in Cognizant and other multinational companies. So what is this www.life.com? www.life.com. First, when you are a small child, write. So many exams you all have written. Then you work. And then you earn wealth. And there's a lot of worry. And to remove the worry, you need some wine. And finally, there is a weep. An amazing statement that I heard about life is that people spend the money that they don't have, like credit cards or loans, to buy the things which they don't need to impress the people whom they don't like. How many of you agree with me? Please type M in the chat box. M for me. Please type M in the chat box. M for me. Thank you, Rakesh Mohammed. I'm loving the energy, Shalini, and so many students here in. And today, all of you will be able to understand by end of today's presentation that what is the power within us. Chita chinta samprokta bindu matra visheshta sajiva dahate chinta nirjive dahati chita. If we want to access the amazing energy which we have within us, we have to first remove this worry, remove this tension, remove this fear which always haunts us. Corona, people are saying corona everywhere, and I say corona mein kuch to corona. Chitta and chinta are said to be the same except for the difference of a dot in the Sanskrit literature. The chitta burns the dead while chinta burns the alive. And that is why it makes all the difference. Joshua Graham, one of the great personalities, said, "I survived in this world because the fire inside me burned brighter than the fire around me." Many a times we have faced problems in life. How many of you have faced problems in your life, whether it's a small or a big? Please type M in the chat box. M. Okay, Ria, Rajan, thank you for that honesty. Every one of us have faced some or the other problems. Today, by the end of seminar, I'll say that you will get some power within. The fire within you will burn in such a way that it will burn brighter than the fire around you. And this is one of the most important slides of today. And if you understood this slide, then something is going to change for you, all of you, my dear friends. Our body has 5 levels. Our body is made up of the 5 layers, the physical body, the energetic body, the mind body, the wisdom body, and the bliss body, right? Do you know how many of you know what is a polycontrast interference photometer, PIP, okay? PIP is a polycontrast interference photometer which can scan the aura of your body, okay? So the normally aura should be bright and golden. But if a person is disturbed or anything, the aura will become grayish, okay? So the physical body made up of the muscles, bones, nerves, and cells, that is the annamayi kosh, which comes from the food or anna. The energetic body is the pranamayi kosh. Every person in this world resonates with different kind of energies. And how are you feeling about the energy in this room? Although I am sitting very far and you all are very far from me, the combined energy which is going through Zoom is making the enthusiasm immense because of the connected energies. And how many of you are able to feel the energy of today? Please type E in the chat box. E for energy. E for energy body. Thank you, Ria. Thank you, Kiran. The energy is amazing. JC, Mrila, Subharada, Prabhakar, Praveen. And beyond the energetic body is the mind body. What is the difference between the mind and the brain? You are where your mind is. Brain is the hardware and mind is the software.
emotions, feelings, likes, dislikes, and fears. And the Manomay Kosh, after that is the Vijnanamay Kosh. All of you can type it out in Google and you'll be able to see. The Vijnanamay Kosh is the inner Chetana, the inner voice which says, don't do this, do this. What is a hunch? What's a telepathy? किसी रूम में जाओ तो बहुत अच्छा फील होता है, किसी से सुनो तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन किसी को सुनो तो अच्छा नहीं लगता है. एंड द फाइनल इनर मोस्ट कोर, द स्पिरिट सोल, दैट इज द आनंदमय कोश, ब्लिस, इटर्नल, फुल ऑफ नॉलेज एंड फुल ऑफ ब्लिस. सो टुडेज टॉपिक इज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग एंड इट इज हाउ टू कनेक्ट टू द पावर विद इन. इंफॉर्मेशन प्लस इमोशन इज इक्वल टू रिमेंबरेंस. How many of you remember कि 3 दिन पहले आपने ब्रेकफास्ट में क्या खाया? How many of you remember? Very less people will remember. You have to really think. But if there is information plus emotion, there is remembrance. पहला पहला प्यार है, पहली पहली बार है. How many of you remember now? Okay? Please type me in the chat box. Because along with that information, there was an emotion. There was an emotion. There was love at first sight. Because whenever any information is there in the... Thank you, Om, for that honest answer. Huh? I really appreciate this. Rakesh, Rajan, huh? It requires guts to say that you remember that information when you fell in love, right? Information plus emotion is equal to remembrance. Kai baar, ek sabun ka smell, ek phool ki sugandh, ek particular cheez, kai baar lagta hai ye aisa mere saath hua hai. Whenever information plus emotion is there, then there is remembrance. Thank you for that amazing feedback. And where is your focus? My dear friends, attention goes where energy flows. On what you have or what you are missing, what is your focus in life? Shukla Vastra Machibindu Lokalena Lokai Sanyasir Alpachitra Sarva Lokagai. Shukla Vastra, white cloth, Machibindu, black dot. If a white cloth is there and there is a black dot within, people are always looking at the black dot. Some people even look at the moon and say they are not liking the moon because of the black dots. Because where is your focus? On what you have or what you're missing. Thank you for that. On what you can control or you what cannot control. Are you focused on the past, present or future? That really decides your destiny. I heard a very beautiful statement that people make beautiful homes, but they cannot beautifully live in their homes. How many of you agree with me? Please type M in the chat box. People make beautiful homes, but they cannot live beautifully in their homes. Wow, so many M's, I am impressed. Ghar to bada sundar hai, lekin ghar mein rehne ki sundarta nahi hai. Everyone lives in their emotional houses. You may go to the best of sea beaches. You may go to the best of honeymoon spots. You may go to the best of hill stations, but you are where your mind is and you carry your mind everywhere. How many of you agree with me? Please type Y in the chat box, right? So this is the success cycle. One very beautiful definition of success, which I heard, is that success means to know how much to do, for whom to do, till when to do, why to do, and with what motive to do. गुलेल को खींचा आप लोगों ने? गुलेल को, जब गुलेल को आप पीछे खींचते हैं वो उसका पोटेंशियल एनर्जी होता है, और जब गुलेल को आप छोड़ते हैं इट बिकम्स द काइनेटिक एनर्जी. एवरीवन इन दिस वर्ल्ड इज बोर्न विद अमेजिंग पोटेंशियल एनर्जीज. 84 लाख योनि इस संसार में अलग अलग पोटेंशियल के साथ जन्मता है. एक कुत्ते के तरह हम सूंघ नहीं सकते, एक चील के तरह हम देख नहीं सकते, एक चीता के तरह हम भाग नहीं सकते, और एक शेर के तरह हम दहाड़ नहीं सकते, एक हाथी के तरह हम खा नहीं सकते, और एक घोड़े की तरह हमारे अंदर स्टेमिना होता नहीं है. लेकिन हम लोगों के अंदर भी पोटेंशियल है. एंड हाउ मेनी ऑफ यू वुड लाइक टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द पोटेंशियल विद इन यू? प्लीज टाइप BIO इन द चैट बॉक्स. ब्रिंग इट ऑन. So the potential within you, gulel ki jitni kheet hai, utne hi uska force hoga. Your potential will become action and your action will give the results. And results, once you get the results, that will determine your belief. What is your belief system and certainty? And that will again make your potential. So your potential gives rise to action, action gives rise to result, and results increase your belief system, and that again increases your potential. If you take an action without believing that it will happen, it just becomes a try.
कुछ लोगों को बोलो, इट इज सेड अगर कोई काम कराना होता है तो सबसे बिजी आदमी को दे दो। कॉर्पोरेट सर्कल्स में बोलते हैं कि आई एम अ प्रोफेसर एंड हेड ऑफ अ मेडिकल कॉलेज, इट इज सेड दैट व्हेनेवर यू वांट टू गिव एंड गेट अ वर्क डन, गिव इट टू द मोस्ट बिजीएस्ट मैन एंड ही विल डू इट। बिकॉज कुछ लोग बोलते हैं आई विल ट्राई, ट्राई मतलब बस ही विल क्राई, ही विल नॉट डू द वर्क बिकॉज ही डजंट बिलीव दैट इट विल हैपन। एक बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र बता रहा हूं आप लोग को टू कनेक्ट विथ योर सेल्फ। थिंग्स विल नॉट हैपन अंटिल यू बिलीव यू कैन डू इट। न ही सुप्तस्य सिंहस्य प्रवेशन्ति मुखे मृगा। एक सोए हुए शेर का मुंह अगर खुला हुआ है उसमें मृग आके खुद घुस नहीं जाएगा। डोंट वेट टिल यू फील गुड टू डू इट, यू डू इट एंड देन यू विल फील गुड। मेनी पीपल से हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। कितने लोगों को ये दिन आ गई है और कितने लोग वेट कर रहे हैं इस दिन के लिए? अगर आप वेट कर रहे हैं इस दिन के लिए, ये प्लीज टाइप W इन द चैट बॉक्स, आई एम वेटिंग। प्लीज टाइप W इन द चैट बॉक्स। ओके, रिया इज वेटिंग, राजन, प्रभाकर, मोहम्मद, प्रवीण, मृदुला, अविनाश, गौरांग, राकेश, आकांक्षा, सो मेनी पीपल आर वेटिंग कि हम होंगे किस दिन कामयाब। ज्यादा वेट करने का जरूरत नहीं है दोस्तों, आज ही सेमिनार के अंतर कुछ तो आपको हिंट लग जाएगा। एंड माई डियर फ्रेंड्स, फॉर ऑल द पीपल हु आर स्टिकिंग ऑन टिल द एंड, देयर आर 66 पार्टिसिपेंट्स राइट नाउ, आई प्रॉमिस टू गिव यू सम गिफ्ट्स। How many of you would like to have some gift? Please type G in the chat box. G for gift. G for gift. Wow! Huh? So many gifts. I don't know how I'm supposed to give you gifts through this Zoom. Don't worry, my dear friends. Zoom se hi aap logo kuch gift denge. Verbal gifts. Verbal quotes of inspiration which will change your life. So don't wait for the right time, that the right time will come and then I will do something amazing. Don't worry. Do something amazing and the right time will come. Let's go to the next slide. Anything which you can't measure, you can't manage. Anything which you can't measure, you can't manage. अगर आप अपना वेट रेगुलरली नहीं ले रहे हैं तो आप अपना वेट कम नहीं कर सकते। अगर आप YouTube में हैं और आप अपना सब्सक्रिप्शन को हर दिन मेजर नहीं कर रहे हैं तो आप उसको मैनेज भी नहीं कर पाएंगे। अगर आप कितने लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हैं, आपका कितना घंटा स्क्रीन टाइम में जा रहा है, फेसबुक में स्क्रॉल कर करके दूसरों के लोगों को लाइक्स बढ़ाने में कितना आपका समय जा रहा है, व्हाट्सएप को इधर उधर भेजने में आपका कितना समय जा रहा है, ये करके आप व्हाट्सएप और फेसबुक के इंडस्ट्री को बढ़ा रहे हैं और इतना समय आप दूसरों को दे रहे हैं, तो इसको मेजर कीजिए भाई। आप किस लिए आए हैं इस दुनिया में? शेयरिंग करने के लिए दूसरों की चीज या खुद का कुछ देने के लिए? ओनली मैनेजिंग एनर्जी इज मैनेजिंग एवरीथिंग। एनर्जी इज अ हैबिट एंड एनर्जी इज जनरेटेड बाय एक्शन। हाउ मेनी ऑफ यू आर एबल टू सी दैट आई एम स्पीकिंग टू यू विद अमेजिंग एनर्जी? प्लीज टाइप ई इन द चैट बॉक्स। इफ यू बिलीव दैट आई एम स्पीकिंग टू यू विद अमेजिंग एनर्जी, प्लीज टाइप ई इन द चैट बॉक्स। माय डियर फ्रेंड्स, एनर्जी इज एवरीथिंग। आदमी का हेल्थ डाउन हो सकता है लेकिन एनर्जी हाई है तो कभी उसको दिक्कत नहीं होगा, और आदमी का हेल्थ अगर परफेक्ट है लेकिन एनर्जी डाउन है तो वो हमेशा बीमार ही दिखेगा, राइट? लेट्स गो टू द वेरी सिंगल इंपॉर्टेंट फैक्टर, द सिंगल मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर टू क्रिएट एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ इज योर एनर्जी और वोल्टेज। द एनर्जी मैटर्स एंड नथिंग एल्स। जैसे यहां मैं बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स को देख रहा हूं, कुछ लोगों का तो वीडियो ऑफ है। हर स्टूडेंट एक अलग एनर्जी और वोल्टेज से, उसका ब्राइटनेस है, राइट? एंड व्हेन अ क्लास इज गोइंग ऑन, द स्पीकर हैज टू हैव द मैक्सिमम एनर्जी, तभी तो फ्लो होगा ना उसकी एनर्जी दूसरे एनर्जी को। सो इट्स ऑल अबाउट एनर्जी, माई डियर फ्रेंड्स। एंड टूडे बाई द एंड ऑफ सेमिनार आई विल बी टीचिंग यू हाउ टू टैप योर एनर्जी विद इन, बिकॉज इट्स ऑल अबाउट एनर्जी। अन्नमयी कोश इज अबाउट द बॉडी, pranamayi kosh is about the energy, manomayi kosh is about the mind, and the last anandamayi kosh is about the spirit soul, and slowly we'll be delving into this matter. आप लोगों में से कितने लोगों को टेंशन है बहुत जिंदगी में? गर्लफ्रेंड मेरे तरफ देख नहीं है रहे, टीचर मेरे तरफ देख नहीं रहा है, पढ़ाई का इतना डोज है, पढ़ाई का इतना लोड है। इफ यू हैव सम टेंशंस और वरीज इन योर लाइफ, प्लीज टाइप W इन द चैट बॉक्स। W फॉर वरीज, W फॉर वरीज। वाओ, साहिल, कुंदन, रिया, राकेश, प्रभाकर, देवराज, हर्ष, सो मेनी पीपल आर हैविंग वरीज। एंड रियली रूही, हाँ मुझे भी बहुत वरीज है बॉस, ऐसा नहीं कि मैं यहाँ बैठ के सेमिनार दे रहा हूँ तो मेरे लाइफ में कोई वरीज ही नहीं है। मेरे लाइफ में भी वरीज है,
But let us see a flowchart about worries. Do you have a problem in life? If no, then why worry? Arre bhai, agar problem hai, if yes, can you do something about it? If you cannot do, why worry? And if you can do something, then why worry? Okay? Itna load hum kyun lete hain? प्रॉब्लम है जिंदगी में, कुछ नहीं कर सकते हो तो क्यों टेंशन लेते हो, कुछ कर सकते हो और उसके बारे में कुछ कर सकते हो तो क्यों टेंशन ले रहे हो, और नहीं कर सकते हो तो टेंशन लेके फायदा क्या है? लेट्स सी दोस्तों, इन द भगवत गीता इट इज सेड, मम एवांशो जीवलोके जीव भूत सनातनः, मम एव अंश जीवलोके, इस जीव लोक में हम आए हैं और हम किसके अंश हैं? उस परम एनर्जी के, उस परम सुप्रीम पावर के, एंड वी आर द पावरफुल पार्ट एंड पार्सल ऑफ दैट सुप्रीम पावर. सो देयर इज अ पावरफुल ड्राइविंग फोर्स इनसाइड एवरी ह्यूमन बीइंग दैट वंस अनलीश्ड कैन मेक एनी विजन, ड्रीम एंड डिजायर इनटू रियलिटी. माय लाइफ्स क्वेस्ट हैज बीन टू अवेकन दिस फोर्स एंड हेल्प ईच वन ऑफ अस रिमेंबर अबाउट द अनलिमिटेड पावर व्हिच रिसाइड्स विद इन अस. Unlimited power resides within us because we are part and parcels of that unlimited power. Kitne log Diwali mein pataka phodte hain? Please type P in the chat box for pataka. Patake, shatake. Okay. Akanksha, Prabhakar, Kiran. Bahut patake phode hain bachpan mein, ha? To main yahan teen patakon ke bare mein bolna chahunga. Pehla fuljhadi. Dusra anar. Aur tisra hazar wala, 10,000 wala. थोड़ा सा इसको रिवर्स कर देते हैं. सबसे पहले मैं अनार की बात कराऊंगा. अनार, अनार कैसे फटता है? आप लोगों ने अनार के ऊपर फुलझड़ी लगाया होगा तो एक बार में पूरा निकल जाता है और फिर पूरा बंद हो जाता है. दूसरा होता है फुलझड़ी, चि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 
एक लाख वाला चटाई चटाई राइट हर्ष इज राइटिंग यो दिवाली के दिन याद आया घबराइए मत अभी होली आने वाला है ओके सो वी डोंट वांट टू बी लाइक अनार न्यू ईयर के पहले सब लोग अनार बन जाते हैं न्यू ईयर रेजोल्यूशन लेते हैं बस अभी 1 जनवरी से मैं यूनिवर्सिटी टॉपर बनूंगा तो एक लड़के को IIT वाले को मैंने पूछा पहले क्या था तेरा रिजल्ट सर पहले मैं फेल हो गया था अरे बाप रे फेल से सीधे टॉपर बनना चाहता है क्या जोश है ऐसी जोश ऐसी उमंग हा? होने नहीं वाला है दोस्तों 7 जनवरी तक रहेगा फिर धीरे धीरे अनार का जोश कम हो जाएगा लेकिन कुछ लोग बड़े स्टेबल होते हैं फुलझड़ी होते हैं हा? जितना एनर्जी से शुरू होते हैं लास्ट तक वैसे ही चलते लेकिन फुलझड़ी बंद हो जाता है लेकिन दोस्तों आप लोग को बनना है 1000 वाला 10000 वाला लाख वाला प्लीज एटम बॉम्ब शशांक इज राइटिंग एटम बॉम्ब नाइस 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 या वी नीड टू बिकम न्यूक्लियर बॉम्ब्स अपनी जिंदगी कैसे चलनी चाहिए ना दोस्तों सबसे पहले टक टुक टक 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 Your success should be like a blast and it should not destroy people but it should be like a nuclear bomb. How many of you want to become nuclear bombs? Please type N in the chat box. Nuclear bomb banna hai mere ko, nuclear bomb. Wow! Haan, Bhabha Atomic Research Center ki ab zarurat nahi padegi. Yahi se itne sare nuclear bomb nikalne wale hain. Wow! Amazing. I am really impressed with the students. Paramanu! Shashank is writing hydrogen bomb. Wow! What this program is really about, दोस्तों ध्यान से सुनिएगा. This program is not about changing yourself, but rather to become yourself. ध्यान से सुनिएगा. This program is not about changing yourself, but to become yourself. To know who you are, to know your real powers. हम लोग भूल गए हैं. ओम अज्ञान्ति मिरन्दस्य ज्ञानांजना शलाकया चक्षुर उन्मिलितम येना तस्मै श्री गुरुवे नमः अज्ञानता के अंधकार में हम भूल गए हैं कि हम कौन है वी आर पार्ट एंड पार्सल्स ऑफ द सुप्रीम लॉर्ड वी हैव अनलिमिटेड पावर ओनली यू नीड टू बिलीव दैट यू हैव अनलिमिटेड पावर द मोर यू नो अबाउट हु यू आर व्हाट यू लव व्हाट यू हेट व्हाट एक्साइट्स यू व्हाट ड्राइव्स यू द इजियर इट विल बी फॉर यू to achieve your what you want to get and fulfill.
So let us go into the details. कितने लोगों को, just be very honest, हाँ, I am liking the honesty. कितने लोगों को आज दिल में कुछ ना कुछ fear है, डर है? Please type F in the chat box. F for fear. Wow, such a honest audience, हाँ. डर तो सबको लगता है ना. छोटी छोटी बातों की डर हो सकती है. मेरी गर्लफ्रेंड उधर क्यों देख रही है? अरे मेरा हाथ इधर पकड़ा हुआ उस लड़के को क्यों देख रहा है? अरे उसकी मार्क्स मेरे से बेटर क्यों आ रहे हैं? हाँ, डरना जरूरी है. आकांक्षा इज राइट, यस इट्स ट्रू. लेकिन डर के मारे हम कितना कुछ नहीं करते हैं. एंड टुडे आई विल बी टीचिंग यू सम पॉइंट्स ऑफ कन्वर्टिंग योर फियर इनटू पावर. लेट अस सी. आइदर यू यूज योर फियर और योर फियर यूजेस यू. आपको डर खा जाती है या आप डर को खा जाते हैं? डर के आगे जीत है. यस, अर्नव इज राइडिंग अ ब्यूटीफुल थिंग. रॉकिंग चेयर टेस्ट. पता है मृत्यु के समय सबसे डेंजरस बात क्या है? मृत्यु के समय सबसे दर्दनाक थॉट ये है कि बॉस जिंदगी में मैं वो कर नहीं पाया जो मैं करना चाहता था डर के मारे. कितने लोग इस थॉट के साथ मरना चाहते थे कि बॉस मेरे को ये करना था जिंदगी में मैं कर नहीं पाया. आई कैन डील विथ शॉर्ट टर्म पेन बट आई कांट लिव विथ नॉट नोइंग. कितने लोग आज मर मर के जी रहे हैं और कितने लोग जी जी के मरना चाहते हैं? कितने लोग आज मर मर के जी रहे हैं और कितने लोग जी जी के मर रहे हैं? कितने लोग एग्जिस्ट कर रहे हैं और कितने लोग लाइफ को लिव कर रहे हैं? आर यू एग्जिस्टिंग और आर यू लिविंग योर लाइफ? प्लीज टाइप ई इन द चैट बॉक्स इफ यू आर जस्ट एग्जिस्टिंग. चलती का नाम गाड़ी, जिंदगी का गाड़ी चल रहा है. लेकिन अगर आप लाइफ को लिव कर रहे हैं अपने अनुसार, अगर आप लाइफ को लिव कर रहे हैं अपने अनुसार, यस, गौरांग इज राइटिंग दैट आई एम लिविंग माय लाइफ. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट वेदर यू आर लिविंग योर लाइफ और योर लाइफ इज लिविंग यू. लॉन्ग टर्म पेन वर्सेस शॉर्ट टर्म फियर. इफ आई रिग्रेट दैट आई डिडंट टेक द एक्शन देन आई नो आई हैड टू टेक द एक्शन. अगर आपको बार बार लग रहा है मैंने क्यों नहीं किया, कर डालो. ऑफकोर्स गलत चीज मत कर डालो, सही चीज, राइट? मसल बिल्डिंग टेस्ट फॉर फियर. एंड प्लीज अंडरस्टैंड माय डियर फ्रेंड्स, इफ यू आर अफ्रेड ऑफ इट, आई एम टेलिंग यू अ वेरी सिंपल फॉर्मूला इन लाइफ. जिस चीज से डर लगता है ना, सीधे उसको फेस करो. अगर बंजी जंपिंग करने से डर लगता है, जाके कूदो, बंजी जंपिंग करो. हाँ, अगर अंधेरे से डर लगता है तो अंधेरा रूम में जाओ, राइट? Because whenever you face the fear, you see that actually you were imagining things much more than what it actually was. Great thing happen at the edge of your comfort zone. Comfort zone में रह के बॉस कुछ नहीं होता. Practice more stretching the comfort zone. Gym में भी जो ज्यादा exercise करता है उसका muscles ज्यादा powerful होता है. And when the going gets tough, the tough gets going. जो जिंदगी के सतरंगी रेनबो में, जो जिंदगी के इंद्रधनुष के सातों रंग में, सातों रंग को एक्सपीरियंस किया है बॉस, उसकी मैच्योरिटी ज्यादा होती है. और जो घाट घाट का पानी पिया है वो जिंदगी में बहुत आगे मैच्योर होता है. व्हेनेवर आई एम फियरफुल आई एम आइदर लिविंग इन द फ्यूचर और इन द पास्ट. यू हैव टू अंडरस्टैंड माई डियर फ्रेंड्स दैट आप कभी भी फियर को एनालाइज करें, या तो आप पास्ट के बारे में फियरफुल हैं या आप फ्यूचर के बारे में. But if you are in the present, you will never be fearful. Running from fear is more painful than facing the fear. और कभी डर लगे ना तो सोचो क्या होगा भाई, ज्यादा से ज्यादा मर जाऊंगा मैं. Anyway, no one can kill the soul. नैनम छिन्दन्ति शास्त्राणि नैनम दहति पावकः. The soul is eternal, full of knowledge and full of bliss. The soul can neither be burnt by fire, not wet by the water, nor be dried. Fir kis baat ki dar? Fear is innate in human beings for their protection. As one of the person said, fear jaruri hai. Kyunki agar aag mein ungli dalenge aur aag jalai nahi, to ungli khatam ho jayega, pata bhi nahi chalega dosto. Isliye fear pain deta hai. Behind every fear, mind my lines, my dear friend, behind every fear is the person you want to be. Break that net. Break the fear, face the fear, do the daringness, and your fear either creates you or your fear destroys you. Dosto, aapka fear aapko create karta hai ya destroy karta hai?
Please type in the chat box, C for create, D for destroy. Please type in the chat box, C for create and D for destroy. Wow, everyone is writing C, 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 C. Okay, I'm so happy to see that aapka fear aapko create karta hai. Fear is a story that you have told yourself about some things that might happen in the future that you have zero evidence of and that you are only imagining. Dar ek aisa kahani hai jo aap apne aap ko bol ke rakhe hain ki aisa hua to aisa ho jayega aur waisa hua to waisa ho jayega. Actually wo kabhi waisa hone hi nahi wala hai. The fastest way to destroy fear is massive action. The fastest, अगर आपको फियर है कि मैं स्टेज में जाके कैसे बोलूंगा, बेशरम बन जाओ, स्टेज में जाओ और बोलना शुरू कर दो. अगर बाथरूम में गाना गा सकते हो तो स्टेज में क्यों नहीं गा सकते हो दोस्तों? गा सकते हो ना? If you can sing, please type S in the chat box. Please type S in the chat box. Fear impacts our lives. Fear of flying, fear of saying no. कुछ लोगों से ना बोला ही नहीं जाता है. कुछ भी हो जाए ना बोल ही नहीं सकते हैं. Fear of talking to box. Fear and excitement. This is a very deep statement, my dear friends. Fear and excitement is the same state. जब आप excited भी होते हैं, सांसें तेज भागती है, चेहरा लाल हो जाता है, पसीना बहने लगता है, हृदय के धड़कन बढ़ जाते हैं, डक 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 डक. Fear में भी तो वैसे ही होता है. लेकिन दोस्तों, in excitement your mind is with you, and in fear your mind is against you. दोस्तों, फियर और एक्साइटमेंट एक सेम इमोशन है, लेकिन एक्साइटमेंट में आपका माइंड आपके साथ होता है और फियर में आपका माइंड आपके अगेंस्ट होता है. एंड माय डियर फ्रेंड्स, चाहे एक बार मैं आईआईटी में क्लास दे रहा था तो एक क्वेश्चन मैंने पूछा, हाउ मेनी ऑफ यू आर देयर हु हैव नो फियर इन योर लाइफ? तो एक लड़के ने हाथ उठा दिया, बोला मुझे कोई डर नहीं है. मैंने बोला बॉस तुम झूठ किसी और से बोल सकते हो, तीन डर तो सबको होता है, फियर ऑफ डेथ, फियर ऑफ लूजिंग एंड फियर ऑफ लोनलीनेस. नाउ दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट स्लाइड माय डियर फ्रेंड्स, मेलांकोली वर्सेस कोलेरिक स्लाइड. इस स्लाइड को जो लोग समझ गए तो समझिए जिंदगी के रास्ते में वो आगे बढ़ते जाएंगे. मान लीजिए आपको स्विमिंग सीखना है, तो कुछ लोग थिंकिंग विदाउट एक्शन करते हैं, बस सोचते ही रहेंगे कब आएगा वो दिन जब ठंड गर्मी का मौसम होगा और मैं क्लब में जाऊंगा और ठंडा ठंडा निर्मल जल स्विमिंग पूल में रहेगा और तब मैं अपने कोच के बोलूंगा सर सर मुझे थोड़ा स्विमिंग सिखा दो ना. ऐसे मेलंकली लोग सोचते हैं. और कुछ लोग हैं झपट्टा वाले, कोलेरिक, एक्शन विदाउट थिंकिंग, पानी देखते ही कूद जाएंगे. अरे भाई पानी देखते ही कूद जाओगे तो डूब के मर जाओगे ना, तो इसीलिए बुद्धा बोलते हैं मिडिल पाथ. ओके, डोंट डू थिंकिंग विदाउट एक्शन एंड डोंट डू एक्शन विदाउट थिंकिंग. दोनों में प्रॉब्लम है दोस्तों, थिंकिंग विदाउट एक्शन एंड एक्शन विदाउट थिंकिंग. तो थोड़ा सा सोचो और एक्शन करो और थोड़ा सा एक्शन करो और फिर सोचो. राइट, फॉलो द मिडिल पाथ. पहले सोचो कि मैं किस गाइड से सीखूंगा, कहां सीखूंगा, और सोच के बैठ मत जाओ, जाके थोड़ा पानी में भी उतरो और पानी में उतर के भैया ब्लू व्हेल मत बन जाओ, थोड़ा सा कोचिंग ले लो और उससे सीखो. So there is thinking without action and there is action without thinking. Dosto, aap kaun se type ke hain? TA or AT? Please type in the chat box. TA or AT? TA means thinking without action and AT means action without thinking. Sochiye dosto, sochiye. Kuch log likh rahe confused. Okay, TA, tata, tata. Tata kar rahe hain lagta aap log mere ko, ha? Class khatam nahi karna hai ya? Okay, so... Okay, some 80s are also there. Mohammed Faizan, he's telling it's 80. Sochiye, dosto. Mera aaj pura kaam hai aapko khud ke saath jod dena. Main koi aapko naya mantra nahi batane wala yahan, koi tantra nahi batane wala, koi yantra nahi batane wala. Main to keval aapko apne aap se jod dunga. Bahut dur ho gaye hain hum apne aap se. Ek divorce case ko main counseling kar raha tha Pune mein. To wo ladka bola, sir nayi shaadi hui hai, biwi bhag gayi. Zomato ko leke thoda sa jhagda ho gaya, biwi bhag gayi. तो एक घंटा मैंने उसको काउंसलिंग किया एंड उसके बाद में उसने बोला, सर एक्चुअली बीवी मेरी दूर नहीं हो गई है मेरे से, मैं खुद से अपने आप से इतना दूर हो गया हूं कि सारी दुनिया मेरे से दूर हो गई है. राइट, सो वी हैव टू अंडरस्टैंड द सिक्स ह्यूमन नीड्स. हर व्यक्ति चाहे वो ब्रह्मांड के कोई भी कोने में हो, उसके सिक्स नीड्स होते हैं.
How many of you are interested to know these needs? Please type N in the chat box. And in the last 15 minutes of today's presentation, I will be teaching you how to unlock the power within. The six human needs are certainty. हर आदमी को चाहिए थोड़ा सा सर्टेनिटी. अरे भाई मैं घर लौटू, खाना मिले, बिस्तर सोने को मिले, एक दोस्त बोलने को मिले, कोई टोकने को मिले, कोई झोंकने को मिले, हाँ कोई रोकने को मिले. हर आदमी को सर्टेनिटी चाहिए होता है. अरे भाई ऐसा कौन व्यक्ति है जो गाड़ी से निकल जाता है और बोले कि अब मैं कहां जाऊंगा मुझे पता नहीं, और कहां लौटूंगा मुझे पता नहीं. लेकिन दोस्तों सर्टेनिटी में भी बोर हो जाता है लोगों को. अगर हर दिन किसी को पूड़ी और गुलाब जामुन खिलाए तो थोड़े दिन बाद बोलेगा सर बोर हो रहा है, अचार लाओ ना, नमकीन चाहिए भाई, मीठा ज्यादा हो गया लाइफ में. इसीलिए लोग एडवेंचर के लिए जाते हैं, इसलिए लोग बंजी जंपिंग के लिए जाते हैं, इसलिए लोग हिमालय ट्रैक के लिए जाते हैं. तो थोड़ा थोड़ा खट्टा, थोड़ा थोड़ा मीठा, और यही है जिंदगी. थोड़ी सी सर्टेनिटी, थोड़ी सी अनसर्टेनिटी, और हर आदमी को सिग्निफिकेंस चाहिए बॉस. एक क्वेश्चन आदमी हमेशा अपने आप को पूछता है, मैं कौन हूं भाई, लोग मुझे पहचाने, लोग मुझे जाने, कि मैं कौन हूं, मैं क्यों आया हूं, किसके लिए आया हूं, कब तक आया हूं, और आखिर क्यों आया हूं. और भाई प्यार, प्यार दीवाना होता है. कितने गाने बने हैं ना प्यार पे. There is love at first sight and divorce at first fight. What is true love? Everyone wants one thing in their life, और वो है अपनापन. अपनापन को इंग्लिश में क्या बोलते हैं दोस्तों? Sense of belongingness. मेरा कोई तो अपना हो, मेरा कोई तो अपना हो. और ये अपनेपन के खोज में लोग इधर उधर ढूंढते हैं, क्योंकि अपने आप से नहीं मिलते हैं कभी. अपने आप से नहीं मिलते हैं और अपनापन खोजते हैं दूसरों में. ये तो वैसे हिरण की बात हो गई जिसके अंदर में खुद ही वो सुगंध है, खुद ही वो सुगंध है, लेकिन वो सुगंध के मारे इधर उधर ढूंढ रहा है. एंड ग्रोथ, एवरीवन वांट्स टू ग्रो इन लाइफ. कौन है भैया जिसको ग्रो ही नहीं करना, सबको आगे बढ़ना है. और जब सारे नीड्स पूरे हो जाते हैं दोस्तों, जब जिंदगी के सब रंग ढंग संग आप देख लेते हैं, तो एक नीड बचता है. अंबानी के घर पे मुकेश अंबानी केम बैक एंड समवन आस्क्ड अ क्वेश्चन टू हिज वाइफ. अरे तुम तो आज बहुत डिप्रेस दिख रही हो, घर में सब कुछ है, एंटीला है, हेलीपैड है, जैकूजी बात है, गाड़ियों की लाइन लगी है, लेकिन भाई अंदर से कुछ सेटिस्फेक्शन नहीं है. क्यों? बिकॉज कंट्रीब्यूशन, द फाइनल एंड ऑफ द पिरामिड इज दैट आपके पास जब सब कुछ होता है तो आपको मन होता है कि मैं दुनिया को कुछ दूं. And that is the final need and need for contribution. So my dear friends, if we have to understand how to connect to the unlimited power within, we have to first know who am I. So the universal energies are divided into inferior energy and superior energy. And the spirit soul, jo Hinduism mein bolte hain ya Sanatan Dharma mein Atma bolte hain, aur Christianity mein soul bolte hain, aur Islam mein Ruh bolte hain, the soul permeates the whole body with the energy. जब आत्मा निकल जाती है, शरीर ढप बैठ जाता है, और वो आत्मा से आता है unlimited energy. And आत्मा is infused by the spiritual energy of the परमात्मा. And the inferior material energy is the gross body or the स्थूल शरीर, which is made up of the पंच महाभूत, the earth, the water, the fire, the air and ether. लोग बोल रहे हैं सर आप डॉक्टर हैं कि क्या है? अरे भाई मैं डॉक्टर हूँ, MBBS MD प्रोफेसर, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, मेरे इंटरनेशनल पब्लिकेशंस हैं, और वो भी रेडियो डायग्नोसिस एंड इमेजिंग, विच इज द नंबर वन ब्रांच इन मेडिकल साइंसेज राइट नाउ. और मैं बोल रहा हूँ मैं हर दिन सीटी स्कैन करता हूँ, MRI करता हूँ, और मैं बोल रहा हूँ शरीर में अर्थ वाटर फायर, ऑफकोर्स पूरे बॉडी में मसल है, बोन है, नर्व है, लेकिन इफ यू गो डीपर पूरा पीरियोडिक टेबल बॉडी में है. भाई दोस्तों पीरियोडिक टेबल याद करने में नानी मर गई थी मेरी. हेली बेबसी नो फनी सो मगल सुफसु. It was very difficult for me because biology was my subject of interest. In chemistry, mein halat kharab ho gayi thi. So earth is there in the body. The whole elements are there in the body. Calcium is there. Phosphorus is there. Nickel, sodium, everything is there. 90% of the body is water. Fire is there in the body. Corona, jisko hua hai, usko poocho, jisko 104 degree fever hai, ya jisko acidity hua hai, jisko peptic ulcer hua hai. Hurry, curry and worry. लोग बोलते सर एसिडिटी हो रहा है कुछ दे दो ना, हम बोले देंगे नहीं कुछ, तुम बंद कर दो ना. सर क्या बंद कर दे? हरी करी और वरी बंद कर दो, जिंदगी में हड़बड़ी बंद कर दो, हाँ, और पनीर बटर मसाला खाना बंद कर दो भाई, हाँ, हरी करी एंड वरी और टेंशन बंद कर दो, ऑटोमेटिक है पेप्टिक अल्सर ठीक हो जाएगा. और एयर,
एयर इज देयर इन द बॉडी एंड ईथर इज द एम्प्टी स्पेस विद इन द बॉडी. इस खोपड़ी को कट करेंगे तो अंदर से जो 150 ग्राम का निकलेगा ना वो ग्रॉस बॉडी है ब्रेन. लेकिन माइंड, you could be sitting here but your mind could be in Sydney Sea Beach Australia with your girlfriend, huh? So you are where your mind is, or intelligence or ego. मन बुद्धि और अहंकार सूक्ष्म शरीर है. तो दोस्तों एक बहुत अमेजिंग चीज आप लोगों को बता रहा हूं. मैंने बोला था ना ईथर. यस प्रशांत, ईथर मींस द एम्प्टी स्पेस विद इन द बॉडी. स्थिति जल पावक गगन समीर. वाओ, हमारे मिश्रा जी एकदम पंडित निकले हैं. आकांक्षा मिश्रा, ओके वंडरफुल. या दीज आर द फाइव पंच महाभूत, राइट. सो भैया फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, इफ मैंने बोला था ना जो लोग लास्ट तक टिके रहेंगे, मुझे देखने दीजिए कितने लोग टिके हैं. अरे बाप रे, नंबर बढ़ गए, 70, वेरी गुड. एक ने भी छोड़ा नहीं है. आई शुड पैट माई सेल्फ, थैंक यू. ओके, सो द फॉर्मूला, इफ यू वॉन्ट टू कनेक्ट योर सेल्फ माई डियर, फॉर इसको स्क्रीन शॉट ले लीजिए, ये स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सारे प्रॉब्लम खत्म हो जाएंगे. जब गुस्सा आता है ना, जब गर्लफ्रेंड इरिटेट करती है ना, जब मम्मी फोन पे चिल्लाती है ना, जब टीचर डांटता है ना, तो इस मंत्र को अपने आप में बोलिए. आंखें बंद कीजिए दोस्तों, क्लोज योर आईज एंड कीप योर सेल्फ म्यूटेड, डोंट अनम्यूट योर सेल्फ, एंड मेरे साथ ही बोलिए, आई एम नॉट दिस बॉडी, आई एम नॉट दिस माइंड, I am not this feeling. I am not this emotion. I am a pure spirit soul, part and parcel of God. Mamevangsho jivaloke jivabhuta sanatana. क्यों लोड लेते हैं हम लोग इतना? ये फीलिंग भी हम नहीं है, ये इमोशन भी हम नहीं है, ये मन भी नहीं है, बुद्धि भी नहीं है, अहंकार भी नहीं है, इमोशन भी नहीं है, तो है कौन? आत्मा. और जिस दिन आप अपने आप को जानने लगेंगे दोस्तों, आत्मा को मानने में, आत्मा को जानने में, आत्मा को समझने में और आत्मा को महसूस करने में ही अंतर है. और जिस दिन आप इस जर्नी को पूरा कर लेंगे, यानी अपने आप को महसूस कर पाएंगे, समझिए कि यू हैव कनेक्टेड विथ योरसेल्फ एंड कनेक्टेड टू द पावर ऑफ द सुप्रीम लॉर्ड. उसी तरह परमात्मा को मानने में, इंडिया में लोग मानते हैं भगवान को, भगवान को जानने में, भगवान को समझने में और भगवान को महसूस करने में जमीन और आसमान का अंतर है. एंड लेट अस ब्रिज दैट गैप टुडे. सो यू हैव टू अंडरस्टैंड, भगवान विभु है और हम अनु हैं. God is like the ocean and we are like the drop. Although qualitatively we are similar to the ocean, yani wahan bhi H2O, yahan bhi H2O, but God is infinite and we are finite. Lekin dosto, it's all about the attitude. I am a drop in the ocean or I am the ocean in the drop. That is up to you to decide. Main to apne aap ko ocean in the drop bolta hoon, right? Because God's energy is transmitted through me. If I feel the connection with God, then I have unlimited power and unlimited potential. And we don't have to be proud about it, but we need to be grateful about it. मैं दो एग्जांपल देता हूं दोस्तों, क्योंकि जिंदगी में अगर सक्सेसफुल होना है ना, मैंने बोला था कि जो लोग लास्ट तक टिके रहेंगे मैं कुछ ना कुछ बात बताऊंगा. तो दोस्तों अगर आपको जिंदगी में सक्सेसफुल होना है ना, तो तीन चीज हमेशा लाइफ में ध्यान रखिएगा. पहला नॉलेज, दूसरा स्किल और तीसरा एटीट्यूड. पहला नॉलेज, दूसरा स्किल और तीसरा एटीट्यूड. अब एटीट्यूड का क्या इंपॉर्टेंस है आपको बता देते हैं. एक बार एक बिजनेसमैन ने एक मार्केटिंग पर्सन को बोला, अरे भाई इतने जूते हो गए मार्केट में, फैक्ट्री में बहुत जूते का मैन्युफैक्चरिंग हो गया है, जाके इस गांव में जूते बेच दो. तो मैनेजर वहां गया, मार्केटिंग पर्सन वहां गया और एक भी जूते नहीं बेचा और आके बोला, सर एक भी जूते नहीं बिके. अरे क्यों भाई, जूते क्यों नहीं बिके? सर किसी को जूते पहनना पता ही नहीं है वहां पे, कैसे बेचूं मैं जूते? तो फैक्ट्री वाले ओनर ने, सीईओ ने दूसरा पर्सन को, मार्केटिंग पर्सन को भेज दिया उधर और उसने सारे जूते बेच डाले. तो वो आया तो ये तो शॉक था सीईओ. सीईओ ने बोला, अरे तूने कैसे सारे जूते बेच डाले? बोले, सर किसी को भी जूता पहनना नहीं पता था, मैंने सबको बेच डाला. सो व्हाट इज द डिफरेंस माय फ्रेंड? If you understood what is the difference of attitude, please type A in the chat box.
Please type A in the chat box. Your attitude defines your life. Thank you, Ria, Mohammad, Rajan, Akanksha, Satyam, Surbi, Shashank, Abhijot, Shivani, Prabhakar, Ruhi, Kiran. I want to thank each and every one of you. Ki attitude defines everything. सिर्फ मयूर सूटिंग्स पहन के एटीट्यूड चेंज नहीं होता भैया. मयूर पहन के शाहरुख खान आप बन नहीं सकते. शाहरुख मयूर खान या विद अ रेमंड्स टी शर्ट यू कांट बिकम अ कंप्लीट मैन. एक बार एक व्यक्ति लोकल ट्रेन में जा रहा था तो दूसरे तरफ एक और आदमी बैठा था और उसके 3 बच्चे बड़ा ही तकलीफ दबंग मचा के रखे थे वहां पे. कोई टॉयलेट कर रहा था, कोई आइसक्रीम खा रहा था, कोई चिल्ला रहा था, कोई थप्पड़ मार रहा था, कोई गंदगी फैला रहा था, कोई भेलपुड़ी खा रहा था. ये आदमी को गुस्सा आया. He was from a elite family and he shouted, "Can you stop this nonsense?" तो दूसरा आदमी बिल्कुल शांत होके बोला, सर माफ कीजिएगा, ये 3 बच्चे की माँ को अभी शमशान घाट में जला के आ रहे हैं. She just left her body. बॉस एटीट्यूड बदल गया. अब वही आदमी जो चिल्ला रहा था, 3 बच्चों को अपने गोदी में बैठा के आइसक्रीम खरीद के दे रहा था, खिलौने खरीद के दे रहा था और बड़े प्रेम से उन लोगों को डील कर रहा था, क्या चेंज हो गया? सिचुएशन तो वही है. क्या चेंज हो गया दोस्तों? एटीट्यूड. सो यस, दे आर पुटिंग अ पोर्टल व्हेन यू कैन आस्क ऑल योर क्वेश्चंस. ये जो लिंक डाला गया है बाय द CQ क्लब व्हिच इज डूइंग अ अमेजिंग वर्क, प्लीज टाइप ऑल योर क्वेश्चंस बिकॉज आई एम गोइंग टू टेक ऑल द क्वेश्चंस इन द एंड. And if you type it here, it becomes easy for me because the master of ceremony will be asking the important questions in a systematic way. Bhagavad Gita, 15th chapter, 7th shloka, right? Abhi nahi, baad mein dalna, right? So you have to understand, mamae vangsho jiva loke jiva bhuta sanatana mana shashthani indriyani prakriti sthani karshati. The living entities in this conditioned world are my eternal fragmental parts. We can become unlimitedly powerful, unlimitedly loving, and unlimitedly knowledgeable if you connect yourself with the divine. And this is the secret of success. Due to conditioned life, we are struggling very hard with the 6 senses, which include the mind. तो लोग क्या समझते हैं सक्सेस कोई सीधा रास्ता है? ऐसा नहीं है दोस्तों. सक्सेस व्हाट पीपल थिंक इज ऐसे, लेकिन एक्चुअली सक्सेस बहुत घूम फिर के तब व्यक्ति को मिलता है. एंड दैट इज हाउ इट गोज. सो हाउ कैन वी चेंज द हैबिट्स बिटवीन द स्टिमुलस एंड रेस्पॉन्स? देर इज अ फ्रीडम ऑफ चॉइस. देर इज अ फ्रीडम ऑफ चॉइस एंड दैट फ्रीडम ऑफ चॉइस हेल्प्स अस डिसाइड. कोई भी तकलीफ जब आपकी जिंदगी में होती है तो 3 ही चॉइस होता है, या तो आप भाग जाइए फाइट या फ्लाइट, या तो आप भाग जाइए, या तो आप लड़िए, या तो फ्रीज कर जाइए. दोस्तों ये 3 F में आप कौन सा चीज लेते हैं, ये आप अपने आप से सोचिए. वेदर यू फाइट, वेदर यू फ्ली और वेदर यू फ्रीज. सो द सोल कैन आइदर एक्ट अंडर द इफेक्ट ऑफ द माइंड or it can act under the effect of the intelligence. जब आप माइंड की बातों को सुन लेते हैं तो गलतियां हो जाती है, और जब इंटेलिजेंस की बात को सुनते हैं तब आप राइट एक्शन लेते हैं. द माइंड फील्स बट द इंटेलिजेंस थिंक्स. माइंड बोलता है, दोस्त मैं तो ऐसा नहीं कर सकता हूं, मैं बाथरूम में गाना गा सकता हूं बट स्टेज में गाना नहीं गा सकता हूं. इंटेलिजेंस बोलता है, क्यों भाई, क्या हो गया? अगर तू बाथरूम में गाना सकता है, स्टेज में गाना क्यों नहीं गा सकता? So the 5 senses are the eyes, the nose, the tongue, the ear, and the skin. These are the inputs which give the signals to the mind, which is like the software. And when the viruses are there in the mind, kama, krodha, lobha, moha, ghrina, mad, matsarya, then we are not able to function optimally. And the intelligence has to take over. जब चीफ मिनिस्टर ठीक से काम नहीं करता है तो प्रेसिडेंट्स रूल हो जाता है. इसीलिए इंटेलिजेंस जब ओवरपावर करता है माइंड को तब राइट एक्शन होता है. जैसे मान लीजिए आप जा रहे हैं और गुलाब जामुन के दुकान में, सब आंखें बंद कीजिए और मैं जो बोल रहा हूं उसको ध्यान से देखिए, गुलाब जामुन. तो तुरंत आपके मस्तिष्क पटल में आप एक गुलाब जामुन देख पा रहे हैं, और वो गुलाब जामुन देखते ही आंखों में याद आ जाता है, नाक में गुलाब जामुन का स्मेल आता है और लार टपकने लगती है, और इनपुट आता है दुकान को देख के, बॉस कोई नहीं देख रहा है, जा उठा ले और भाग. इंटेलिजेंस बोलेगा, पॉकेट में पैसे हैं? अगर वो पकड़ लिया तब बैंड बजेगी. सो देयर इज अ इंटरनल डायलॉग व्हिच ऑलवेज गोज ऑन. सो द 5 senses आर लाइक द 5 horses. माइंड इज द रोप व्हिच होल्ड्स द सेंसेस.
And intelligence is the person who holds the ropes. Soul is the person in the white dress, and the chariot is the body. अगर पांचों घोड़ों को बैकपाइपर विस्की पिला दे तो क्या हालत होगी दोस्तों जिंदगी के गाड़ी का. और वो इंटेलिजेंस अगर एक ट्यूबरकुलोसिस का पेशेंट होगा क्या वो घोड़े को कंट्रोल कर सकता है? आपका गाड़ी है, आपके घोड़े हैं. ओके, आई एम लविंग दिस. किरण सेड आई फेल्ट द इंटरनल डायलॉग. ये जो अंदर की आवाज होती है ना, रनिंग कमेंट्री जो चलते रहता है, अरे यार कितना तूने उस पर पैसा खर्चा कर दिया. उसके बर्थडे पे टेडी बेयर में जाके आर्चीज गैलरी से तूने उसको गिफ्ट दिला दिया, कपड़े दिलवा दिए उसको, बेस्ट ऑफ द रेस्टोरेंट में. तेरे को तो भाव ही नहीं देती यार, छोड़ इसको, किसी दूसरे को देख. ये जो अंदर की बातें चलते रहती है ना, दिस इज द इंटरनल डायलॉग जो आदमी को पागल कर देता है. और वो इस लेवल तक जा सकता है, हो सकता है सुशांत सिंह राजपूत के लेवल तक चला जाए, जहां हो सकता है, डोंट नो व्हाट्स द रियलिटी, जहां बोले बॉस तेरी जिंदगी में रखा ही क्या है, ना तेरे को एक अच्छी लड़की मिली, ना तेरे माँ बाप तेरे से खुश हैं, ना तेरे टीचर्स तेरे से खुश हैं, तू एग्जाम में फेल भी कर रहा है, तेरे लाइफ में कुछ है ही नहीं, बस पंखा देख रहा है और वो टाई देख रहा है, जा लटक जा, खत्म कर. सो योर माइंड कैन गो टू सच अ एक्सटेंट दैट इट कैन कन्विंस यू टू कमिट अ सुसाइड. सो माय डियर फ्रेंड्स, द होल थिंग स्टार्ट्स फ्रॉम द थॉट्स. अभी एक और गोल्डन स्टेटमेंट बोल रहा हूं, कागज पेन से लिख लीजिए दोस्तों. शरीर का खाना है फूड विच वी ईट, मन का खाना है थॉट्स अच्छे विचार, और आत्मा का भोजन है योगा. जिमनास्टिक्स नहीं, आजकल अलग अलग गुरु अलग अलग जिमनास्टिक्स कर रहे हैं, दैट इज ओनली द फिजिकल एस्पेक्ट ऑफ योगा. योगा कम्स फ्रॉम द वर्ड युज, एंड युज मीन्स टू कनेक्ट. कनेक्ट व्हाट? कनेक्ट द आत्मा टू द परमात्मा. पहले अपने आप से हम कनेक्ट हो, तब हम परमात्मा से कनेक्ट हो पाएंगे. So everything about your life decides your thought. How many of you know about the law of attraction? Please type LA in the chat box. How many of you know about the law of attraction? Huh? By Rhonda Byrne. LA in the chat box. Wow, interesting, right? So जो भी thought होता है, वैसा ही आपका action होता है. और जो भी आपका action होता है, वैसी आपकी habit बन जाती है. और जो भी आपका habit होता है, वैसा ही आपका कैरेक्टर होता है, एंड वही आपकी डेस्टिनी होता है. दोस्तों, हमारे जिंदगी के बास्केट में सिर्फ चार टाइप के थॉट्स हो सकते हैं, पॉजिटिव, नेगेटिव, नेसेसरी और वेस्ट. जब आप बोलते हैं जॉय, लव, होप, यस, पावर ऑफ विजुअलाइजेशन, पीस, ऑनेस्टी, हार्मनी, कितना अच्छा लगता है. और जब नेगेटिव, एंग्री, स्ट्रेस, इगोइज्म, रेसिज्म, लेजीनेस. लेकिन कुछ कुछ थॉट्स तो नेसेसरी, यस, जैसा अन्न वैसा मन, वेरी इंपॉर्टेंट. योर फूड डिसाइड्स योर थॉट. सात्विक भोजन, प्रसादम, इसीलिए मंदिर का खाना और गुरुद्वारा का खाना, इसका अलग टेस्ट होता है, बिकॉज द एनर्जी ऑफ दैट फूड इज स्पिरिचुअल. एंड वेस्ट थॉट्स आर द पास्ट एंड द प्रेजेंट. सो द सबकॉन्शियस माइंड इज लाइक द डीप ओशन, एंड कॉन्शियस माइंड इज लाइक द वेव्स. द फॉल्स ईगो, अहंकार, पास्ट लाइफ कंडीशनिंग, आपके माँ बाप आपको कैसे बड़े किए, आप कैसे सत्संग में रहते हैं, और आपका विल पावर कैसे है. तो दोस्तों, जो लोग टिके हुए हैं उन लोग के लिए एक और गोल्डन स्टेटमेंट. योर लाइफ इज द एवरेज ऑफ द फाइव पीपल हुम यू एसोसिएट विथ. यानी आपकी जिंदगी उन पांच लोगों का एवरेज होगा जिसकी चेतना में आप रहते हैं. बगल में नहीं रहते, या जिसके साथ बिस्तर में सो रहे हैं वो नहीं. हो सकता है आप लोग बगल बगल हैं लेकिन दिल बहुत दूर है. तो किसकी चेतना में आप रहते हैं वैसे ही आप बन जाते हैं. एंड योर लाइफ इज द एवरेज ऑफ द फाइव पीपल हुम यू एसोसिएट विद. तो योर थॉट्स डिसाइड योर चेतना. योर चेतना, व्हाट डज इट डिसाइड? योर चेतना डिसाइड्स योर एटीट्यूड. योर एटीट्यूड डिसाइड्स योर परसेप्शन, एंड योर परसेप्शन डिसाइड्स योर बिहेवियर. योर बिहेवियर डिसाइड्स योर मेमोरी, एंड योर मेमोरी गिव्स राइज टू योर थॉट्स. तो अगर अपने अंदर के पावर को जुड़ना है, वी आर ऑलमोस्ट अबाउट टू एंड ऑफ द सेमिनार. अच्छी बुक्स पढ़िए, वॉच सच मूवीज विच आर वेरी इंस्पिरेशनल फॉर द स्पिरिट सोल, लिसन टू सात्विक म्यूजिक, एंड कीप योर फ्रेंड्स एंड चूज योर फ्रेंड्स वेरी केयरफुली. एंड वॉट इज द पावर ऑफ विजुअलाइजेशन? जब आप समझ लेते हैं, मान लेते हैं और जान लेते हैं और आत्मा को महसूस कर लेते हैं, देन यू कैन सी इट, you can feel it, you can realize it, you can believe it, and you can live it.
Some people can really believe that they can change this whole world, they can tilt this world, because they are resonating with God's energy. Because they have the faith and they have the conviction and they have the belief that they can do something for this world. They can see it, they can feel it, they can realize it, they can believe it, and they can live by it. Aapka visualization kya hai? Aap kya dekh paate hain? Aap jab aankhein band karte hain, aapko kya dikhti hai? वो YouTube का वीडियो जो आप छिप छिप के देख रहे थे, या वो वेबसाइट जो आप रात को रूम बंद करके देख रहे थे, या आप क्या चीज को फील कर पाते हैं? दूसरों का टच या खुद का एहसास? और आपकी रियलाइजेशन क्या है? दुनिया के बारे में आपको पता ही क्या है? आपकी अंदर की कोर बिलीफ सिस्टम क्या है? और आपकी वैल्यूज क्या है? आप किस वैल्यू से जिंदगी को जी रहे हैं? राइट? इसीलिए दोस्तों मैंने बोला था जो लोग लास्ट तक टिकेंगे, एंड आई एम रियली अमेज्ड टू सी that 68 participants are still sticking on. ये जिंदगी के पिरामिड को समझ जाइए दोस्तों, और आपका जिंदगी बन जाएगा. आप अपने आप से टच में आ जाएंगे और परमात्मा से भी कनेक्ट कर पाएंगे. सो पहले रोटी कपड़ा मकान, फिजिकल बॉडी, देन देयर इज द इमोशनल बॉडी. वही बात है, सबसे पहले अन्नमयी कोश. और जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे, विज्ञानमयी कोश, and finally the Anandamayi Kosh. Physical body, emotional body, relationships, time. At youth, a person uses his health for wealth. At old age, he uses his wealth for health. And at the time of death, he loses both. Boss, zindagi mein aapka kya hai? Ek baar, ek pitaji ne apne bacche ko marte samay ek lohe ki anguthi de di. और बोला, कभी भी प्रॉब्लम में हो ना तो इस अंगूठी को पढ़ लेना. वो बोला, क्या होने वाला है पापा इस अंगूठी से? बड़े भाई को तो आपने हीरा का अंगूठी दे दिया और मुझे ये लोहा का अंगूठी दे रहे हो. ये बोल के उसके पिताजी चल बसे. जैसे जैसे जिंदगी आगे बढ़ी, लोहे का अंगूठी वाला खुश और खुश और खुश और बहुत खुश हो गया. बुद्धा टेल्स द स्टोरी. और जो हीरे की अंगूठी बेच बेच के कुछ किया था, वो दुखी होता गया. तो पता है दोस्तों अंगूठी में क्या लिखा था? This too shall pass away. तो जब वो दुखी होता था तो अंगूठी देखता था, This too shall pass. और जब ज्यादा सुखी भी होता था, हाइपर नहीं होता था, This too shall pass. That's why Krishna says in Bhagavad Gita, ब्रह्म भूत प्रसन्न आत्मा न शोचति न कांक्षति. आदमी एक ऐसा व्यक्ति है जो सोचता कुछ और है, बोलता कुछ और है, दिखाता कुछ और है, करता कुछ और है, और इसीलिए उसके साथ होता कुछ और है. उसके दिखाने वाले दांत और खाने वाले दांत अलग. Today is a day of guided missiles in the hand of misguided men. Fast food but difficult to digest. Broad roads, narrow hearts. Smiling faces, crying hearts. Love at first sight and divorce at first fight. जब आदमी के पास समय होता है तो पैसा नहीं होता. जब पैसा कमा लेता तो समय नहीं होता. जब बुढ़ापा आ जाता है, समय भी है, पैसा भी है, बट अब वो जोश नहीं है जिंदगी को जीने के लिए. राइट? दिस मोमेंट शैल ऑल्सो पास. समय को यूज करना, अपना कैरियर को सेट करना और फाइनेंस को जब आप ध्यान दे देते हैं, तब आपकी जिंदगी में एक ऐसा वक्त आता है जब आप दूसरों को कंट्रीब्यूट कर सकते हैं. टुडे एज अ रेडियोलॉजिस्ट आई हैव बीन प्रेटी सक्सेसफुल. आई डू माई पेशेंट्स, आई हैव अ गुड इनकम. But even after all these things, I take some time out to share this spiritual knowledge जो मुझे 22 साल पहले अपने गुरु, गाइड और मेंटर से मिला जब मैं फर्स्ट ईयर MBBS में था. मैं अपने मेडिकल की बुक्स भी पढ़ता था. और ये देखिए मेरा लाइब्रेरी, मेरा लाइब्रेरी मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ. 5000 किताब है इस लाइब्रेरी में. और मैं इस दिव्य ज्ञान को भी पढ़ा. साइंस इन दिस वर्ल्ड answers the how of things, and spirituality in this world answers the why of things. How does it rain? Evaporation, condensation and rain. And why does it rain? That is answered in Bhagavad Gita. How does a person die? 1000 reason medical science dega, but why does a person die? That is answered in the Bhagavad Gita. And this is how we go ahead. So dosto, agar life mein mastery karna hai to ye formula yaad rakhiye, hopes, HOPES. Sabse pehle dhyan se suno, hearing. उसके बाद देखो कि जो स्पीकर बोल रहा है वो सही बोल रहा है या गलत बोल रहा है. उसके बाद प्रैक्टिस करो.
मेलोडी खाओ, खुद जान जाओ। एक रसगुल्ला और गुलाब जामुन के अंतर को मिठास में कोई भी लैंग्वेज में समझाया नहीं जा सकता है, वो तो खा के ही समझा जा सकता है। और उसके बाद उसको एक्सपीरियंस करो और तब दूसरों के साथ शेयर करो। सो थैंक यू वेरी मच। विद दिस आई वुड रिक्वेस्ट माई डिजिटल टीम टू पुट माई यूट्यूब चैनल लिंक इन द चैट बॉक्स, बिकॉज ऑलमोस्ट 4,000 पीपल हैव जॉइंड अस एंड दे आर आस्किंग सो मेनी क्वेश्चंस। We will be taking up some questions now, and still if you have any questions for anyone who subscribes this and puts the bell button, I will be personally answering all your questions in the link. So thank you very much for this pleasant stay and your amazing energy and being so patient till the end. And last but not the least, main jaate jaate aapke saath ek aisa quote share karna chahta hoon जो आपके जिंदगी को बदल देगा, राइट? और ये कोट बड़े ध्यान से सुनिएगा। विद दिस आई वुड लाइक टू एंड माय प्रेजेंटेशन एंड द कोट इज, इतने सारे हैं लेकिन आज के एनर्जी को समझते हुए मैं आपको ये बोलूंगा दैट डूइंग इज नोइंग, नोइंग इज नॉट डूइंग। जब आप कोई चीज को करते हैं उसी को आप जानते हैं, लेकिन अगर आप सिर्फ जानते हैं और उसको करते नहीं हैं तो वो आपको आएगा नहीं। डूइंग इज नोइंग एंड नोइंग इज नॉट डूइंग। विद दिस आई वुड लाइक टू एंड। थैंक यू वेरी मच।